ये नाइट्रोजन का सिलेंडर है। ये हमने इसमें पीएचई में 450 से भी ऊपर प्रेशर होल्ड कर दिया है नाइट्रोजन का। देखो ये 4 पीएचई है। सिलेंडर इतना बड़ा है। 2 फैन लगे हुए हैं इसके ऊपर। ये आईआर कंपनी का है। आईआर कंपनी का कितने सीएम का है ये। और इसमें हम चेक कर रहे हैं कंप्रेसर। ये देखिए ये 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 चेक करने के बाद फिर हम इसका एक कंडेंसर भी चेक करेंगे। कंडेंसर भी सारा चेक करना है। सारा कंडेंसर चेक करके और तब ये नया कंप्रेसर हम इंस्टॉल करेंगे। ये पीएचई न्यू पीएचई है। ये न्यू पीएचई है। ये 3 इंस्टॉल करेंगे नई पीएचई। और मैंने कंप्रेसर हमने ये खोला। ये प्लेटिंग करके जो भी सबको चेक करने के बाद पाइप इससे भी प्रेशर आ रहा है। इन्हें भी चेक सारे कंडेंसर